الرايه بالعالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقولوا راعينا وقولوا انظرنا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما کا کے بارے میں
से बेअदबी होती हो, जिस जुमले से बेअदबी होती हो वो हुजूर की बारगाह में नहीं कहना। और अगली बात सुनो, आला हजरत इसी आयत के तहत फरमाते हैं कि जिस जुमले से शक भी पड़ता हो, हो सकती है नबी करीम पे बकरियां चराइए और हुजूर को चरवाहा कहना जायज नहीं। काजी इजाज मालिकी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये तो कहा जा सकता है कि मदीने की पाक मिट्टी हुजूर के कदम चूम रही थी, कपड़ों को लग रही थी, और ये नहीं कह सकते कि नबी पाक के कपड़े लग गए। आप समझे बात, बड़ा अदब वाला जुमला, अदब वाला तक आला हजरत ने सारी जिंदगी लफ्ज कमी वाला नहीं कहा। कहने लगे कि हरूफ के तरतीब के लिहाज से लफ्ज वजनी नहीं, मैं नबी पाक के लिए वो वाले लफ्ज अदा करूंगा जो वजन के अतबार से भी सही था। आपने एक जगह रखे थे तो ये मैं क्यों बात कर रहा हूँ कि आपने ना उनवान ताजदार खत्म नबूवत भी रखा है। जब हम गुंजाइश देते हैं ना पैरों को, तो किसी ने कह दिया ना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तरह बशर हैं, दो हाथ हैं दो पैर हैं, काफिर कहने लगे कि जिनके दो हाथ दो पैर होते हैं उनके तो मांसों का कार्टून बन सकते हैं। आपके वजीर आजम का कार्टून बनता है कि नहीं, सदर का, ऑपोजिशन लीडर का, आम इंसान है तो कार्टून बनेंगे तो क्या है। आला हज़रत ने फरमाया नहीं, तुम्हें गलती लगती है, वो आम इंसान नहीं है, वो तो नबियों में रसूल अफजल, रसूलों में कुल रसूल रसूल अफजल, और फरमाया फिर सबसे अवला हवाला शायरी की
صنف میں بیان کرو، تخیل بیان کرو، تو بہت سارے شعرا نے شعر کہے، تو جو شعر سب سے زیادہ پسند کیا گیا وہ شعر یہ تھا کہ یوں ہے درخت حضرت بنگا کے سامنے کہ مجنون کھڑا ہے خیمہ لیلا کے سامنے، یہ شعر کہے گئے تو پرانی سیرت دیکھیے آپ کو مل جائیں گے، دو کھجور کے درخت غربت کے سامنے، بہت بڑا شاعر تھا، اس کو انعام دیا گیا، تو آلہ حضرت چپ کر کے بیٹھے تھے پیچھے، یعنی مہر اور باپ حقیقت دے اور آگے حقیقت کھول دے دے، اے جنا ویکھیا نہیں او کرن گلا جنا ویکھ لے او تے بول رہے ہیں، تے کمل نال حضرت کو شیر دے کہا کہ آپ نے نہ ہاں کی نہ نہ کی، فرمانے لگے شیر کی کوئی نہیں تو ہاں نہ کیا، یہ تو بات ہے کرنے والی، اب شاعر کو آپ شیر کو غلط کہہ دو سے تکلیف ہوتی ہے، وہ کہنے لگے اعتراض کرنا آسان ہے پر شیر کہنا مشکل ہے، آپ نے کہا میں کیا مطلب، کہنے لگے کہ میں نے کہا ہے آپ پہلے نقص کریں اس کا، اس میں مناظرہ کیا کس طرح ہے، پہلے اس دلیل کا نقص کریں پھر آپ اپنی دلیل دے دیں، میں کہوں گا کہ میرا شیر درست نہیں، تو اعلیٰ حضرت کہنے لگے نقص اس میں یہ ہے کہ تم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کو لیلا کا خیمہ بنا دیا، لیلا کا خیمہ اس کی کیا اوقات ہے حضور کے گنبد کے سامنے، میں مجنوں کی کیا حیثیت ہے حضور کی عاشقوں کے سامنے، یہ کوئی تشبیہ ہے دینے والی، یہ تو نے کیا تشبیہ، کہنے لگے جی پھر آپ بتائیں، تو فرمانے لگے دو شیر ابھی ابھی تو نہ شیر وہ رضا کے نے دے کی مار ہے، اور ایک جو آپ فرماتے کیوں کے بڑا ہے خنجر خوخار برد بار، دو شیر حدیدیے قدسی فرشتوں کو کہتے ہیں، قدسی فرشتوں کو کہتے ہیں، اعلیٰ حضرت فرمانے لگے یوں ہے درخت حضرت بالا کے سامنے گویا کرسی کھڑے ہیں اکشے کو اللہ کے سامنے، ایک اور بات سنیں، اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم شان امت کا فائدہ کریں گے، حضور کی شان امت کا، اگر آپ کہیں گے نا کہ نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب ہے، تو فرماتے ہیں اسی علم کی بنیاد پر تو حضور پہچانیں گے کہ میرے اوپر درود و سلام کون پڑھ رہا ہے، تو یہ تیرا فائدہ کرنے والی بات ہے، تیرا فائدہ ہے اس میں، حضور نے فرمایا نہیں صحابہ تمہیں ایک بار مبارک بات تم نے مجھے دیکھ کے کلمہ پڑھا، جو پھر دیکھے جانے کو بات کریں گے انہیں سات بار مبارک، حضرت بیت المکیہ میں مسلم شریف کی وہ حدیث لکھی ہے، اور میں نا میں ایسا سوچتا ہوں کہ ابھی ہم چلتے نا سفر کرتے رہتے ہیں، جہاں ہم جاتے ہیں نا وہ لوگ لوکیشن بھیج دیتے ہیں، وہ آپ موبائل پہ لگا دیں، مجھے پتہ لگانی نہیں آتی نہ میں اتنا زیادہ، بلکہ لوگ مذاق کرتے ہیں کہ میرے ساتھ، میں شوقین نہیں ملی، مجھے بعد میں لوگ بتاتے ہیں کہ وہ آپ نے دیکھا ہی مارا بٹ صاحب، میں نے کہا فون سن لوں تو بڑی بات ہے، ویسے میری ویسے بھی رائے ہے ذاتی طور پہ کہ جو بندہ یہ کام کرتا ہے بس پھر وہ یہی کرتا ہے، ناراض ہو گیا ہم لوگ، رائے ہے میری غلط بھی ہو سکتی ہے، تو اور بھی کم ہے زمانے میں محبت کے سوا، تو ہمیں اور بھی کچھ کرنا ہوتا ہے کہ چکروں میں کم سے کم پڑتے ہیں، لوکیشن ایک صاحب نے مجھے کہا کہ میں آپ کے قریب آ گئے والد صاحب تھے تو لوکیشن بھیج دے، میں کہ یار میں نے تو کر لی ہوں گے، وہ مطلب وہ آسپڑ ہے کہنے لگتے مولانا مذاق کر رہے ہیں، نیس اور میں لوکیشن بھی نہیں بھیجنی آئی، پر میں نے کسی بچے کے ذمہ لگایا، میں نے کہا یار بھیج دو، یعنی میڈل فیل بچہ بھی اچھے طریقے سے میں سے ٹائپ کر لیتا ہے، ہم نے تو دو تین ایم اے بھی کر لیے اور ہم سے بھی یہ کام ہو سکا، بس چلو تجربہ بھی تو بیسیت رکھتا ہے، تو بہرحال میری بات میں غور کریں، لوکیشن بھیج دیتے ہیں، لوکیشن لگا لی، کس نے بنائی، مسلمان نہیں گئے تھے، اس نے بولتا بھی مرد نہیں کبھی بول دیں، کبھی کہتے ہیں دائیں ہو جاؤ چلو والا سیاح بندہ دائیں ہو گئے بی بی کے کہنے پھر وہ کہتی ہے بائیں ہو جاؤ بولتے ہوتے نہیں دھیان داری سے بتاؤ اس کی بات مانا جائز کہ نہ جائز چلو یہ بتاؤ کہ آپ نے اس کو کہہ دیا کہ مجھے تالاب والی مسجد میں لے جا شرم نہیں آتی لوگوں کو انگریز کی بنائی ہوئی مشین کا علم غیب مانتے ہیں محمد عربی کا مانتے ہیں
ਨਾਮ ਕਿਤੇ ਲਿਖਿਆ? ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਕਰੋ, ਇੰਨੀ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ پان بیچتا تھا وہ
आला जी के पास आ जाने लगा वो सामने बदमजहब की दुकान है और इधर मेरी है दुकान सारे उधर जाते हैं। हुजूर मैं मुसलमान हूँ अगर अल्लाह ताला मुझे कुछ देता है तो मैं मुसलमानों पर तकसीम भी करता हूँ तो हार कोई भी नहीं। आला हजूर उसे तवीज लेके दिया तो मुझे है नहीं तवीज लेके दिया पर मैं गले में रख लो अल्लाह खैर करेगा। जिस गले में पैसे नहीं होते जिसकी चाबी कभी गुम नहीं होती वो बेशक लोग संभाल के रखते हैं का वो गले में रख लो उसे रख लिया वो कहता लाइन ही लगती यानी मुझे दो तीन और बंदे बिठाने पड़े मौत बन गई कमाल हो गई। कहते मेरा बेटा ये कहने लगा यार आला हजरत का खाता खोल के देखना नहीं ये जो अल्लाह वाले होते हैं ना इनके दिलों में इनके हाथों में अल्लाह लोगों के दिल दे देता खोल के देखना नहीं। उसने कहा ठीक है नहीं देखते। एक दिन उसके भाई ने कहा यार और बल्कि इंसान की फितरत ऐसे कहा है ना वाला तकरब हाजिर शाजरा तो ये थोड़ा थोड़ा कहता पता कोई बड़ बड़ा है क्या मिला दे ना तो कहा नहीं देखना। उसने कहा नहीं खोल के ये भी हजरत साहब बड़ी मोहब्बत कर रहे थे कि जरा मेहरबानी फरमाना और पीर साहब को रस्ता दे देना तो अल्लाह खैर करे नहीं देते लोग रस्ता उनकी बड़ी जितना आप कहना पीछे हट जाओ उतना आगे हट जाते हैं जाने का बाजार और ना कोई ऐसा मामला नहीं था। अब ये मोहब्बत भी आया था ना वो भी अल्हम्दुलिल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद में बैठा हूँ मैंने उसे माफ भी कर दिए और मेरा जहन भी है कि मैं इंशाल्लाह ताला सुबह कयामत भी सवाल देता हूँ। इसलिए कि इतनी सी बात में किसी मुसलमान को गिरबान खानदान कयामत में खड़ा करना ये तो आई है वफादारी है लेकिन मजा नहीं। इतने पैसे नहीं थे तो मैं इतने से पैसों के लिए किसी को कयामत में रुसवा कर दूँगा तो मेरे साथियों ने कहा सारी जिंदगी सेठों ना बापों से ताल्लुक नहीं बनाया।
पता क्या है, जब अमीर लोग, जब फकीर लोग भी अमीरों से ताल्लुक बनाने लगते हैं तो गरीब बेचारे भी पसमांदा रहते हैं। जब पीर साहब किसी अमीर का माथा चूमते हैं ना, चलो उनकी नीयत अच्छी होगी कि चंदा देगा, मदरसा बनेगा, कौन सा बात के लिए मांगे, लेकिन गरीब पिछ जा रहा है। मेरा आपकी मेहनत में आएंगे ना तो जो शहर से पा के देगा वो स्टेज पे बैठे, जो बेचारा मस्जिद में जाने देता है वो यहाँ भी परेशान रहेगा कि यार मेरी तो कुछ सुन ही नहीं रहा। अल्लाह ने सारी जिंदगी नवाबों से कोई से ताल्लुक नहीं रखा। एक नवाब साहब जबरदस्ती मिलने आ गए, जब वो दरवाजे पे पहुंचे तो मेरे आला हजरत ने यूं करके दरवाजा पकड़ लिया और मानने लगे नवाब साहब फकीर के घर में चटाइयां हैं, इस पे तालिबे इल्म बैठ के पढ़ते हैं, ना आपसे बिठाने को कुछ सोफा है और ना मुझे नवाबों के अदाब आते हैं, अगर आप मुनासिब समझे तो आप भी अपना काम करें और फकीर को भी वो दीन का काम करें। सारी जिंदगी करीब नहीं पड़ सदा करके खुददार आदमी की जिंदगी बड़ी जानदार होती है। क्या बताते हैं आपको ही पता, बता जाते हैं वो जो सोना डबल करने आते हैं वो कह जाते हैं, फटाफट लोग मान लेते हैं, आपकी लगी दे भी बेचारा आपकी मिट्टी भी होती है, रोटियां मांगने आता है तो इस वक्त का हाल बता के चला जाता है, भाई तेरी अपनी इतनी खराब है कि तू मांगता कर देगा, और अल्लाह ताला फजल करे मेरी दिमाग के लोग ये तो फटाफट कबूल कर दे। वो बाबा एक आया था मुझे कह गया, मैंने कहा बाबे की तुझे जरूरत क्या पड़ गई, तू छोड़ किस चक्कर में पड़ा है। मौलाना आ गए, वो कई दफा ना हमें भी देहाती लोग बूढ़े मिलते, कहते पीर साहब मेरी किताब काट के दसो भला मैंने की है, तो मैं कहता हूँ किताब तो अल्लाह करे क़यामत में भी हमारी ना ही खोले तो बेहतर है, थोड़ी किताब कहते कोई हिसाब लगाए, मैंने कहा कोई हिसाब किताब नहीं की, क्या की चक्रो पड़े, अब तो इस्तखारे की बड़ी बुरी आदत कर दी है लोगों, यानी अभी फूट करो डेढ़ मिनट बाद इस्तखारे का जवाब दे, वो किस तरह का ऑटोमेटिक इस्तखारा है, जो नाम पता नहीं सी थोड़ी बहुत पता चल जाता है, पता नहीं अब मुफ्ती साहब है कि ऐसे इस तरह डेढ़ मिनट में कर लिया जाए, लेकिन हो रहा है, पैसे आ रहे हैं जा रहे हैं और बड़े बड़े करीबी रिश्ते लोग तो आ रहे हैं तेरे लिए सही थे, खुदा के बंदे पास कर दे इस्तखारा, इस्तखारे रहता है तो वहाँ ज्यादा वही नहीं बन जाती, लेकिन हमारा मिजाज है जिस रो में बैठ के बैठ जाते करना चाहिए दुरुस्त है, लेकिन जो रवैये आप इख्तियार हो गए ये रवैये नहीं है उसके सबने याद रखे। आपने कहा और ना बताइए सितारे क्या रहते हैं, मैंने कहा सितारे कहते हैं महीना बारिश नहीं होगी, अल्लाह तआला समझने लगे आप ये कहें कि मेरा इल्म कहता है महीना नहीं होगा, बाकी रब चाहे तो आधे घंटे में भी हो सकता है। वो कहने लगे वो तो ठीक है, वो तो ठीक है, लेकिन सितारे कहते हैं कि नहीं होगी, आप फरमाने लगे तू तो आ ही गया, मैं कह रहा हूँ कि तेरी बात ठीक है पर अगर अल्लाह चाहे तो ही है ना, वो कहने लगे जी नहीं वो तो ठीक है पर सितारे, आप किसी को कहना तो नमाज पढ़ा कर रोजी भी बरकत होगी तो कहते नहीं वो भी ठीक है पर दुकान भी तो जरूरी है, क्या बात करते हैं, कितनी अच्छी बातें करते हैं मुसलमान, और हर फरमाने लगे भाई सितारे ठीक है तो कह रहे पर अल्लाह चाहे, कहने लगे उसको आप ठीक कह रहे हैं पर सितारे कहते हैं नहीं ठीक हो, और ये बात कभी गलत नहीं होगी। आला हजरत ने दलील दी समझाया, उठे फौरन जलाल नहीं करते थे, बदमस्तों पर जब फतवे लिखे तो पहले खाते लिखे हुए समझाया फौरन नहीं बनवा दिया, यहाँ भी उठे और उनसे पूछने लगे घड़ी पे क्या टाइम हुआ, कहने लगे पौने बारह, तो आला हजरत ने मिनटों वाली घड़ी को मार दी, फरमाया आपका टाइम हुआ, कहने लगे पौने बारह, पौने बारह से बारह हो गए, आला हजरत फरमाने लगे पंद्रह मिनट आगे हो गई ना बारह बज गए ना, कहने लगे सूर्यत आई है तो फरमाने लगे मैं रबी सितारे हिला दे रहे, फिर बारिश हो सकती है कि नहीं, बंदे आ जाते हैं नहीं मान नाराज ना हो, जो अड़ जाते हैं वो बाहर आ गए, वो अड़ जाते हैं वो आ गया, कहने लगा हजरत जी वो भी आपकी बात ठीक है पर सितारे हिलना और वो लंबी बात है, आप फरमाने लगे तो इस तरह का दरवाजा खोल और बाहर जा, मेरा घर जब चाहे तो बारिश हो जाए।
है। वो शख्स कहते हैं मैंने आला हजरत का कमरे का दरवाजा खोला तो बाहर काली कटाए थे, कहते 20 मिनट गुजरे तो बारिश शुरू हो गई। मैंने कहा कि हुजूर आपकी करामत है, फरमाने लगे मेरी करामत नहीं, ये मेरा अकीदा तौहीद है, मोटी मोटी रोटियां आ गई, अम्मा ने सही तरह पकाई दी,
दाल भी कुछ कच्ची कुछ पकी। आला हजरत को ये खाना तकलीफ देता था, सूजी के बिस्कुट थोड़े से खाया करते थे दोपहर में। उसने एक रोटी रखी तो आला हजरत ने कहा, कल मैं ना मेरे दिल तक आ गई और खाई और खाई। इसलिए सब कहते हैं मैंने रोजू सेहत के लिए ठीक नहीं, मैं शादी जब कर रहा। कहते हैं गली से लोग गुजरते आला हजरत फरमाते थे तुम जाओ भाई, तुम्हारी दावत नहीं हमारी दावत। तो कहने लगा अभी जाना नहीं, मेरी उम्र चाय बना रही। कहते वहीं बैठ के चाय पी। जब उसने इजाजत दी वापस निकले, कहते मैंने उसकी हुजूर आपने दीन का काम करना होता है तबीयत खराब हो जाए। तो फरमाते उस आला हजरत की आंखों में आंसू आ गए। फरमाने लगे तुमने देखा है यतीम का चेहरा कितना खेल गया, तुमने देखा है वो किस तरह घूम रहा था उसके जमीन पैर पे नहीं लग रहे थे पैर जमीन पर। आप फरमाने लगे शादी तबीयत खराब होगी तो कुछ दिनों में ठीक हो जाएगी, लेकिन जब यतीम राजी होता है तो अल्लाह भी राजी होता है, अल्लाह के नबी भी राजी होता है। हजरत की ये फिक्र है, आला हजरत का ये पैगाम है, है ये पैगाम है हजरत अहमद रजा बारगाह नबी के रहो बाफा। मुझे मौलाना पाक साहब ने एक बात कही कि आप हजरत किबला अलहाज शेख मौलाना मोहम्मद रियाज अल कादरी साहब नामत के बारे में कुछ कहे। हमारा जमाना ना मीडिया का जमाना है, इस जमाने में ना किसी के बारे में कुछ कहना है, किसी के बारे में कुछ ना कहना, इसको मुख्तलिफ राग दिए जाते हैं, मुख्तलिफ अंदाज के साथ इसको पेश किया जाता है। मैं उनके बारे में इतनी बात सिर्फ इतनी बात, मैं बड़ा मुबाक आदमी हूँ, मैं कोई बात इस अंदाज में नहीं करता कि कोई शख्स कहे कि कुछ लोगों की हमदर्दी लेने के लिए बात कर रहे या कोई खुशामद कर रहे। मैं जिन लोगों की दिल और रूह से इज्जत करता हूँ उन एक मौलाना मोहम्मद रियाज मैं उन्हें इस दौर में जिन लोगों ने बड़ा एहसास किया ना उम्मत के साथ, उन लोगों ने एक आदमी ने उनको जाना। लेकिन उसका इतमाना बिल्कुल नहीं है कि मेरे को तारीफ करने से बुजुर्ग बड़ा हो जाए। मेरी तारीफ करने से उन्होंने काम किया है और बड़ी मेहनत के साथ और बड़ी जद्दोजहद के साथ, और उनके अकायद उनके नज़रियात वही नज़रियात हैं जो 1400 साल से उम्मत मुस्लिमा के नज़रियात और मजबूत अफकार नज़रियात की मालिक। इस शख्स के तरीके कार से किसी को इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन अगर किसी का अकीदा ठीक हो, अमल मजबूत हो और तकवे की दौलत अल्लाह ने दी हो तो फिर उसे सुलूक ही करना चाहिए, यही उसका बनता है। अल्लाह उन्हें सही बताओ, मेरे साथ उनकी बड़ी मोहब्बत है। मैं कुछ दिन पहले दलालीर हो गया था, वो मक्का शरीफ में थे, मैंने के जरिए से कुछ दोस्त आए मेरे साथ पैगाम पहुँचा, तो वहाँ से उन्होंने मेरे लिए बड़ी दुआएं कराई, बड़ी मेरे साथ उन्होंने मोहब्बत का जो है वो रवैया रखा। और अल्हम्दुलिल्लाह ताला मैं कह चुका हूँ कि जिन लोगों को मैं कल्ब से चाहता हूँ और निजी महफिल में जिनकी तारीफ करता हूँ, उनमें बड़ा नाम हजरत शेख का है, अल्लाह उन्हें बुलंदियाँ अता फरमाए। आप अगर मुझे इजाज़त दे दें तो मैं पहुँचूँगा।